डकारे लेना एक स्वाभाविक स्थिति है और इसका आना भी सामान्य बात है, लेकिन अगर यह ज़रूरत से ज़्यादा आने लगे तो आपके लिए मुसीबत खड़ी कर सकती हैं। जब कोई इंसान खाना खाते वक्त या उसके बाद बार बार डकार लेता है तो इसका मतलब है कि उसने खाने के साथ ज़्यादा मात्रा में हवा निगल ली है। जब डकार अधिक मात्रा में आने लगे तो इसके पीछे पाचन तंत्र के ऊपरी भाग में पेप्टिक अल्सर या गैस्ट्रोपारेसिस जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं, जो कि एक गंभीर समस्या है। जब लगातार डकार आती हैं तो लोग विचलित हो जाते हैं और उन्हें समझ में नहीं आता कि इन्हें कैसे रोका जाए। हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस समस्या के कारण परेशान रहते हैं, तो चलिए ये आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में बताते हैं जिनसे आपकी डकार जल्द ही रुक जाएंगी। डकार रोकने के नुस्खे। पानी। जल सिर्फ जीवन ही नहीं बल्कि कई समस्याओं का समाधान भी है। पानी पीने से कई सारी समस्याओं का हल है। यदि लगातार डकार आए तो थोड़ा थोड़ा कर ठंडा पानी पीजिए, इससे जल्द ही डकार आना बंद हो जाती है। सौंफ का सेवन। सौंफ पेट से संबंधित समस्याओं के लिए लाभदायक होती है। अगर आप पेट संबंधी किसी समस्या से पीड़ित हैं तो इसके सेवन से पेट में वायु की शिकायत खत्म होती है। इसके लिए आपको सौंफ का रस और गुलाब जल बराबर मात्रा में मिलाकर पीना होगा। हिचकी और डकार आना रुक जाती हैं। आप सौंफ को चबा भी सकते हैं। इलायची। डकार आने पर इलायची डालकर गर्मा गर्म चाय बनाएं और धीरे धीरे कर पिएं। इलायची की चाय पीने से डकार आने की समस्या से जल्द छुटकारा मिल जाता है। पुदीना। पुदीने का सेवन करने से पेट सही रहता है और पुदीने की तासीर ठंडी होती है। लगातार डकार आने पर पुदीने की पत्तियों को चाय में मिलाकर पिएं, जल्द ही इन परेशान करने वाली डकारों से निजात मिल जाएगी और आपको आराम मिल जाएगा। सोडा। क्योंकि डकार आना एक वायु विकार है और वायु विकार में सोडा पीना फायदा करता है। सोडा एसिडिक होता है और कुछ एसिडिक पीने से पेट में बन रही गैस ठीक हो जाती है और डकार आना बंद हो जाती हैं। सोडे में ऐसे बहुत से गुण पाए जाते हैं जिसके कारण यह समस्याएं खत्म हो जाती हैं। नींबू का सेवन। नींबू का रस भी लगातार डकार आने की समस्या को ठीक करता है, इसलिए जब डकार आए तो ताज़े नींबू का रस बिना कुछ मिलाए पिएं। डकार बंद हो जाएंगी और आपकी पेट की समस्या भी खत्म हो जाएगी। अदरक। डकार आने पर अदरक को घिसकर उसका रस या चाय में डालकर पीने से लाभ होता है। खाली रस का स्वाद अच्छा ना लगे तो आप इसके रस में शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। लौंग का सेवन। लौंग एक प्राकृतिक हर्ब है। इसके सेवन से कई समस्याएं ठीक होती हैं। यह न सिर्फ दांतों के लिए अच्छी है बल्कि यह डकार आने पर भी फायदा करती है। तो लगातार डकार आने पर एक लौंग मुंह में रखकर चूसें, जल्द ही डकार आना बंद हो जाएंगी। ठंडा दूध पिए। ठंडा दूध पीने से एसिडिटी की समस्या से राहत मिलती है। अगर आप एसिडिटी की समस्या से पीड़ित हैं तो इसका सेवन आप रेगुलर बेसिस पर कर सकते हैं। लगातार हिचकी या डकार आने पर ठंडा दूध पीना फायदा करता है। ठंडे दूध को धीरे धीरे कर पीने से डकार आना बंद हो जाती हैं। खट्टे फल खाए। खट्टे फल खाने से भोजन आराम से पच जाता है और डकार आने की समस्या भी ठीक हो जाती है। इसके लिए आप मौसमी संतरा या फिर अनन्नास आदि फल खा सकते हैं, इससे आपकी एसिडिटी कम होगी। हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें, उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आए तो हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को व अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें hashmi.com चैनल और हाँ बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आप hashmi.com की हेल्थ संबंधी जानकारियों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं।